लड़कियों के स्कूल में आने वाली नई उस्तानी इंतहाई खूबसूरत और काबिल थी लेकिन उसकी अभी तक शादी नहीं हुई थी तमाम लड़कियां उसके जमा हो गई। और मजाक मजाक में उससे पूछने लगी अभी तक आपने शादी नहीं की मैडम ने दास्तान कुछ यूँ शुरू की एक औरत की पांच बेटियां थी शोहर ने उसको धमकी दी कि अगर इस बार भी बेटी पैदा हुई तो उस बेटी को बाहर किसी सड़क या चौक पे छोड़ आएगा खुदा की मर्जी वही जाने कि छठी बार भी बेटी ही पैदा हुई शोहर ने बेटी को उठाया और रात के अंधेरे में शहर के बीचों बीच चौक पर छोड़ाया मां माँ पूरी रात उस नन्ही सी जहाँ के लिए दुआ करती रही और बेटी को खुदा के सुपर्द कर दिया दूसरे दिन सुबह वालिद जब चौक से गुजरा तो देखा कि कोई बच्ची को लेकर नहीं गया है बाप बेटी को वापस घर लाया लेकिन दूसरी रात फिर बेटी को चौक पर रख आया दूसरे दिन वालिद जब चौक से गुजरा तो देखा कि कोई बच्ची को लेकर नहीं गया है बाप बेटी को वापस घर लाया लेकिन दूसरी रात फिर बेटी को चौक पर छोड़ाया रोज यही होता रहा हर बार वालिद बाहर छोड़ आता जब कोई लेकर नहीं जाता तो मजबूरन वापस उठा लाता यहाँ तक कि उसका बाप थका हुआ और खुदा की मर्जी पर राजी हो गया फिर खुदा ने कुछ ऐसा किया कि एक साल बाद माँ फिर से पेट से हो गई और इस बार बेटा हुआ चंद दिन बाद बेटियों में से एक की मौत हो गई यहाँ तक कि माँ पांच बार बेटे जन्म दिए और हर बार उसकी बेटियों में से एक इस दुनिया से चली गई सिर्फ एक ही बेटी जिंदा बची और वो वही बेटी थी जिससे बाप जान छुड़ाना चाह रहा था माम भी इस दुनिया से चली गई उधर पांच बेटे और एक बेटी सब बड़े हो गए टीचर ने बताया पता है वो बेटी जो जिंदा रही कौन है वो मैं हूँ और मैंने अभी तक शादी इसलिए नहीं की कि मेरे वालिद इतने बूढ़े हो गए हैं कि अपने हाथ से खाना भी नहीं खा सकते और कोई दूसरा नहीं जो उनकी खिदमत करे बस मैं ही उनकी खिदमत किया करती हूँ और वो पांच बेटे कभी कभी आकर बाप का हाल चाल पूछ जाते हैं वालिद हमेशा शर्मिंदगी के साथ रो रो कर मुझसे कहा करते हैं मेरी प्यारी बेटी जो मैंने बचपन में तेरे साथ किया इसके लिए मुझे माफ करना